हेलो दोस्तों, आज हमारी गाड़ी ये है अशोक लीलैंड। इसका जो है हेड हो रहा है, हम अपने घर पे ही करवा रहे हैं। और इसमें क्या दिक्कत है, कुछ नहीं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये हमारी गाड़ी है, ये इसका हेड है और ये हमारे जानने वाले मिस्त्री हैं, इनका नाम वीरू है। और सर, कैसा काम चल रहा है आपका? बढ़िया जी, बढ़िया। इसका जो है हेड जो हमारा खुला हुआ है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, धुआं दे रही थी और तेल खा रही थी, काफ़ी डर बना हुआ था। और ये हमारा गाड़ी का हेड है जो निकल चुका है, देख सकते हैं आप स्पष्ट तरीके से। ये हमारे मिस्त्री साहब है जो नीचे से खोल रहे हैं। 10 का पाला और ये हमारे हेड का निचला हिस्सा है जो इसके ऊपर मिट्टी सा जम चुका है। गाड़ी है, इसका हेड वेड खुल चुका है। अब इसमें जो है कुल मिला करके इसका और भी हिस्सा है, एक हिस्सा दो हिस्सा, उसे खोला जा रहा है। और इसके खोल देने के बाद में ये खरादिए पे जाएगा, नहीं भाई? हाँ जी, हाँ। ये खरादिए पे जाएगा, फिर इसके बाद में सामान वामान लगेंगे। और ये पेच वेच है जो हमारे गाड़ी में से निकले हैं, बहुत सारे चीज़ हैं और वायरिंग फायरिंग से हैं, आप देख सकते हो। ये CNG गाड़ी है। अब हम आपको गाड़ी का जो हमारा इंजन है ये खरादिए पे जाएगा, जब हम आपको बताते हैं ये खरादिया किस तरीके से किया जाता है। इतना आप प्रतीक्षा करें। तो ये हमारी इंजन अब निकलने को तैयार है, देख सकते हो किस तरीके से निकाला जा रहा है। इतनी बारीकी से आपको कोई ही यूट्यूबर दिखा सकता है। मिस्त्री तो दिखा दो। ये मेन मिस्त्री है इसका। सिर्फ 2 मिस्त्रियों द्वारा मिल करके ये काम किया जा रहा है, आप देख सकते हो। इंजन आगे को उठा के ठीक सुन मेरी बात, डायरेक्ट ऐसे लेग पीछे को, ठीक है? जो लाग उठाना चलता। देखिए फ्रेंड, चलो किस तरीके से निकाल दिया गया। सीधा कर इंजन। ये बहुत भारी और कठिन का काम है, हाथ वाथ को भी बचा करके करना पड़ता है। मिस्त्रियों का बहुत रिस्की काम होता है। ये हमारी गाड़ी का हेड है जो इन्होंने साइड कर दिया है। ये हेड के नीचे वाला हिस्सा है जहाँ पे रिंग पिस्टन चला करते हैं, आप देख सकते हो किस तरीके से चलता है ये देखिए। अच्छा फ्रेंड, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। ये इंजन निकलने के बाद में ये हिस्सा है गियर बक्से का, जो कि इसमें से ऐसा लगता है कि तेल लीक है। ये चीज़ जरूर ध्यान दें बेटा। जान निकाली सारा। अब इसका हम पता लगाएंगे तेल आ कहाँ से रहा है, गियर बक्से की सील से या इंजन की सील से।